जय श्री राम। श्री रामचरितमानस रामायण। वंदौ संत समान चित, हित अनहित नहीं को। अंजल गत शुभ सुमन जिम, सम सुगंध कर दो। मैं संतों को प्रणाम करता हूँ जिनके चित्त में समता है, जिनका ना कोई मित्र है और ना कोई शत्रु। जैसे अंजलि में रखे हुए सुंदर फूल, जिस हाथ ने फूलों को तोड़ा है और जिसने उनको रखा, उन दोनों ही हाथों को समान रूप से संबोधित करते हैं। वैसे ही संत साधु और मित्र दोनों का ही समान रूप से कल्याण करते हैं। I vow to the saints who are even-minded towards all and have no friends of woe. Just as a flower of good quality placed in the palm of one's hand communicates its fragrance alike to the both of hands, the one which plucked it and that which held and preserved it. संत सरल चित जगत हित, जान स्वभाव सनेऊ। बाल बिने सुन करि कृपा, राम चरण रति देहु। संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं विनय करता हूँ। मेरी इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री राम जी के चरणों में मुझे प्रीति दें। Realizing thus the noble disposition and loving nature of saints who are innocent at heart and Catholic in spirit, I make this humble submission to them, listening to my childlike prayer and taking compassion on me. O noble souls, bless me with devotion to the feet of Sri Rama. बहुरी बंद खलगन सत भाए, जे बिनु काज दाहिने बाए। पर हित लागी लाभ जिन केरे, पुरजे हर्ष विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही किसी प्रयोजन अपना हित करने वालों के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनका दूसरों के उजाड़ने में हर्ष और बसने में विषाद होता है। Again I greet with a sincere heart the malevolent class who are hostile without purpose even to friendly, to whom other loss is their own gain, and who delight in others' desolation and bail over their prosperity. हरि हर जस राकेश राहु से, पर अकाज बट सहस बाहु से। जे पर दोष लखई सहसासी, पर हित घृत जिनके मन मासी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान, अर्थात जहाँ भी कहीं भगवान विष्णु या शंकर का यश का वर्णन होता है उसी में बाधा देते हैं, और दूसरों की बुराई करने में सहस्वायु के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और खुद दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनके मन में मक्खी के समान है। यथा जिस प्रकार मक्खी घी में गिर के उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं। They try to eclipse the glory of Vishnu and Shiva, even as the demon Rahu intercepts the light of the full moon during what is known as the lunar eclipse, and they are violent like the reputed king Sesvahu, so called because of his possessing 1,000 arms in the working others' vow. They detect others' fault as if with 1,000 eyes, and their designing minds mars others' interest even as a fly spoils clarified butter. तेज कृसानु रोष महिषेषा, अद अवगुण धनि धनी धनेशा। उदय केत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी है, जिनकी भर्ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु उच्छल तारे के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है।
their fierceness, they emulate the god of fire, and in the anger, they vie with the god of the death, who rides a buffalo. They are rich in crime and vice as Kuvera. The god of riches is in gold, like the rise of a comet. Their advancement angers ill fathers, impress like the slumber of Kumbhakarna. Their decline alone is propitious for the world. पर अकाजु लगी तनु पर हरी, जिमिहिम उपलक सीदल गरही, वंदौ खल जस शेष सरोसा, सहस बदन बर नहीं पर दोसा। जैसे ओले खेती का नाश करके अपने आप ही गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपने शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। They lay down their very life in order to be able to harm others, even as hailstone dissolve after destroying the crop. I reference the wicked as the Pharisee, thousand-tongued serpent god Shesha, insofar as they eagerly expatiate on others' fault with 1,000 tongues, as it were. पुनि प्रभु पन बहु पथुराज समाना, पर अद सुनई सहस दस काना, बहुरी सख सम बिन बहुते ही, सतत सुरनी कहित जेही। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानी तथा देवताओं की सेना हितकारी है। Again I bow to them as the celebrated King Prabhu, Prithu Maharaj, who prayed for 10,000 years in order to be able to hear the glories of Lord to his heart's content, inasmuch as they hear of others' fault with 1,000 years, as it were. Once more do I supplicate to them as Indra, the Lord of Celestials, insofar as wine appears charming and beneficial to them, even as the army of God is beneficial to Indra. बचन ब्रज जेहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिनके कठोर वचन रूपी ब्रज सदा प्यारा लगता है, और जो हजार आंखों से दोषों को देखते हैं। Harsh language is dear to them, even as the thunderbolt is fondly cherished by Indra, and they detect others' fault with 1,000 eyes, as it were.